ए टू जेड इंजन कट करने का तरीका। दोस्तों ये चाइना CT100 यूनाइटेड मोटरसाइकिल है। इसमें धुआं मारती है, ये नहीं धुआं निकलती है सिलेंसर से। ये देखिए ये ऑयल निकलती है सिलेंसर में इंजन की तरह। इंजन ये किस वजह से ये धुआं निकलती है इंजन, मैं इसको खुलवाऊंगा और आपके सामने मैं सारी डिटेल बताऊंगा कि धुआं किस वजह से निकलती है, ऑयल कम कैसे करती है और मोटरसाइकिल की ज़ोर क्यों कम करती है। दोस्तों सारी पार्ट मैं आपके सामने दिखाऊंगा और बता भी